औरतें अगर नौकरी पैसा कमाने के लिए निकली तो बस इसलिए नहीं कि उनको पैसा कमाना था, पुरुष ने उनको एहसास दिलाया कि इज्जत पैसे कमाने वालों की होती है। अगर वो नहीं भी करती है बाहर जाके काम, तो घर में भी उन्हें क्या बोला जाता है, यही तो बोला जाता है ऑफिस से आके, तो सारा दिन तुम करती क्या। अगर वो लिस्ट बनाने लग जाएंगी कि वो सारा दिन करती क्या है, तो पुरुष समाज हाथ खड़ा कर बिल्कुल बस की नहीं। ये अलार्म ना लगाओ तो वो अलार्म का काम करेगी, सुबह कितने बजे जागना है वो बताएगी, शेफ का काम वो करती है, घर के वॉचमैन का काम वो करती है, बच्चों के ट्यूटर का काम वो करती है, घर में जो झाड़ू पोछा के सर्वेंट का काम वो करती है।